हेलो दोस्तों, जितेंद्र स्टैंड एम्पलीफायर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो दोस्तों? आज की वीडियो है ये अपना बेस टेबल के ऊपर। ये 3IC में बेस टेबल है और पिछली वीडियो में मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाया था। और दोस्तों आज इस वीडियो में आपको मैं इसका साउंड टेस्ट करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों मेरे वीडियो में आप बने रहें और मेरे वीडियो को दोस्तों फुल वॉच कीजिए। और देखिए दोस्तों, ये अपना 3IC में बेस टेबल है। 4558 की 3IC लगा हुआ है इसमें। और दोस्तों यहाँ पे अपना 100K का 100K का 3 टोन लगा हुआ है इसमें। और ये PF दोस्तों, इसमें ये वाला PF 473 लगा हुआ है इसमें, 473J। और दोस्तों ये वाला जो PF है दोस्तों 332 लगा हुआ है, 332J। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ दोस्तों, शायद इसमें दिख जाए। देखिए दोस्तों 332 लगा हुआ है। एक मिनट इसको दिखाता हूँ दोस्तों। कैमरा में दोस्तों फोकस नहीं हो पा रहा है, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए दोस्तों 332 लगा हुआ है और ये कंपनी की तरफ से लग के आया था दोस्तों। और यहाँ पे बेसिकली दोस्तों इस जगह पे 472 लगा हुआ है, क्योंकि मैंने पहले भी बेस टेबल मंगाया था, उस समय मैं वीडियो नहीं बनाया था इसका। तो दोस्तों इस पे 472 PF होना चाहिए। बाकी मैं इसी पे दोस्तों आपको साउंड टेस्ट करके दिखाने वाला हूँ। और अगली वीडियो में दोस्तों मैं इसका ये PF चेंज करके फिर दोबारा मैं इसका वीडियो आपको इसका साउंड टेस्ट दूंगा। और फ़िलहाल के लिए मैं इसी में साउंड टेस्ट करके आपको दिखाने वाला हूँ 332J में। और दोस्तों ये जो अपना कंडेंसर देख रहे हो, इसको आप कैल्ट्रॉन मत समझना, क्योंकि दोस्तों ये कैल्ट्रॉन नहीं है और ये MABS कंपनी कोई है, मैप्स की तरफ। फिर मैं आगे आपको इसके बारे में कुछ और बताता हूँ, तो वीडियो में बने रहें दोस्तों। मैंने सप्लाई बना रखा है ये जीने डाट के थ्रू। और दोस्तों ये 1.5K के आसपास में रेजिस्टेंस मैंने लगाया बना के। और अपना ±12 पे अभी चल रहा है। और मैं इसको डायरेक्ट दोस्तों 35 चला रहा हूँ, क्योंकि ये आगे वोल्टेज इसमें फिक्स हो जाता है, 12 हो जाता है। और इस तरीके से अरेंजमेंट करके आप अपना बेस टेबल चला सकते हो दोस्तों। तो देख सकते हो दोस्तों। बाकी दोस्तों मैं आपको इसका कनेक्शन के बारे में भी थोड़ा बहुत जानकारी दे दूं। ये देखिए दोस्तों, ये अपना इनपुट है दोस्तों ये, और ये वाला दोस्तों अपना आउटपुट है। ओके दोस्तों, और चलते हैं अपना फिर साउंड टेस्ट की तरफ। तो लीजिए दोस्तों, इसका आप साउंड टेस्ट कीजिए और हेडफोन का भी दोस्तों यूज़ कीजिए।
दोस्तों मैंने आपको इसका साउंड टेस्ट करा दिया है। और दोस्तों आप अपना राय विचार मुझे कमेंट में बता सकते हो कि आपको इसका साउंड कैसा लगा। और दोस्तों इसका साउंड काफ़ी दोस्तों अच्छा साउंड क्वालिटी है और काफ़ी क्लीन साउंड है। और दोस्तों इसकी आवाज़ की जो क्वालिटी है वो लाइट बेस है इसमें दोस्तों, और काफ़ी अच्छी आवाज़ बन जाती है घर के लिए। और अगर मैं दोस्तों इनसे अगर कंपेयर करना चाहूँ तो इसके जैसा साउंड तो आपको इसमें नहीं मिलेगा। और मैं ये पिछले वीडियो में भी ऐसा बोला था दोस्तों, क्योंकि मैं पर्सनली दोस्तों मैं यहाँ पे फिज़िकली मैं सुनता हूँ तो मुझे इसमें और उसमें थोड़ा सा फ़र्क महसूस होता है। और मोबाइल में तो दोस्तों आपको नहीं पता चलेगा कि इसमें और उसमें भी अच्छा है। और आउटडोर के लिए इतना ख़ास कोई है नहीं बोर्ड। आउटडोर के लिए दोस्तों अगर आपको यूज़ करना ही है तो मेरी तरफ से ये मैं आपको ये वाला बेस्टेबल आपको रिकमेंड करता हूँ कि आउटडोर के लिए और इंडोर के लिए भी आप यूज़ कर सकते हो। ये काफ़ी अच्छा बेस्टेबल है। बाकी दोस्तों तो मिलेंगे दोस्तों फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय एंड टेक केयर।